उर्फी जावेद की शादी में आए सभी लोग शादी छोड़कर भाग गए। दरअसल दोस्तों, ये बंदा हर रोज की तरह ही आज भी अपने मालिक और मालकिन के यहाँ काम करने के लिए आया रहता है और आज इसके मालिक और मालकिन उर्फी जी की शादी में जाने वाले रहते हैं। जब ये बंदा काम कर रहा होता है तभी इससे गलती से इसकी मालकिन की सैंडल टूट जाती है, जिससे देखकर इसकी मालकिन इस बंदे को बहुत चिल्लाती है और बोली, अरे पागल, तूने ये क्या कर दिया, इतनी महंगी सैंडल तोड़ दिया, अब मैं क्या पहनकर जाऊं उर्फी की शादी में। तभी ये बंदा डरते हुए बोलता है, मालकिन आप चिंता न करें, मैं तुरंत आपके लिए एक सैंडल बना देता हूँ। दरअसल दोस्तों, ये बंदा नौकर के साथ साथ एक छोटा मोटा कलाकार भी होता है और आखिरी में एक ऐसी सैंडल बना दिया कि शादी में आए सभी लोग शादी छोड़कर भाग गए। पर उसे देखने से पहले आप लोग सेलिब्रिटी लोग को भर भर के लाइक सब्सक्राइब करते हो। आज अपनी प्यारी माँ के लिए लाइक और सब्सक्राइब कर देना, और जिसे माँ की ममता ही नहीं पता तो कृपया इस वीडियो से दूर ही रहे। देख सकते हैं दोस्तों, इस बंदे ने कितनी मस्त सैंडल अपनी मालकिन के लिए बना दी।